विधानसभेच्या पार्श्वभूमीवर राहुल गांधींची नंदुरबार येथे जाहीर सभा धुळे व बा नंदुरबार जिल्ह्यातील काँग्रेस उमेदवारांच्या प्रचारासाठी आज दिनांक चौदा नोव्हेंबर दोन हजार चोवीस रोजी नंदुरबार येथे राहुल गांधी यांची जाहीर सभा आयोजित करण्यात आली होती त्या सभेत जनसमुदायाला संबोधित करताना ते बोलत होते महाराष्ट्र काँग्रेसचे प्रभारी रमेश चेनितला काँग्रेसचे माजी मंत्री तथा उमेदवार केसी पाडवी खासदार गोवाल पाडवी आमदार शिरीष नाईक आमदार कुणाल पाटील काँग्रेसचे जिल्हा कार्याध्यक्ष दिलीप पाटील उमेदवार किरण तडवी राजेंद्र गावित प्रवीण चौरे अभिजित पाटील प्रतिभा शिंदे व अन्य उपस्थित होते साकरी विधानसभा क्षेत्र के समस्त मतदाताओं से मैं अपील और निवेदन करता हूं कि श्री प्रवीण बापू चोरे कांग्रेस पार्टी के हाथ के पंजे के उम्मीदवार है और उनकी पहचान मैं समझता हूं कि साकरी विधानसभा क्या कि हमारे कांग्रेस पार्टी के सभी कार्यकर्तागण और सभी मतदाता उनको बहुत अच्छे से उनकी पहचान के बारे में जानते हैं उनके पिता श्री आदरणी बापू चौरे जी दो बार के सांसद रहे हैं खासदार रहे हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे हैं उनके वो सुपुत्र है और वैसे बाबू चोरे जी बहुत प्रसिद्ध और फेमस रहे हैं बहुत लोकप्रिय नेता रहे हैं तो उनके बेटा हैं आदरणीय हमारे जो कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार है प्रवीण चोरे जी तो साकरी विधानसभा के समस्त मतदाताओं से मेरी विनती और अपील है कांग्रेस पार्टी की तरफ से कि उनको भारी बहुमत से चुनकर भेजें जिससे कि वो साकरी विधानसभा के मतदाताओं की सेवा कर सके और उनकी सेवा में हमेशा के लिए तत्पर वोट तैयार रहेंगे ऐसा मुझे पूरा पूरा विश्वास और भरोसा है और आज इसी काम के लिए हमारे राष्ट्रीय नेता आदरणीय राहुल गांधी जी भी आ रहे हैं नंदुरबार में हम उनकी सभा में जा रहे हैं आप मेरे साथ में आदरणीय प्रवीण चोरे जी को देख ही रहे हैं और हमारे खरगोन बड़वानी लोकसभा क्षेत्र के हमारे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार रहे हैं और लाल खे जी और हम सब पूरी जो टीम जो लगी है तो आज आदरणीय राहुल गांधी जी भी हमारे सभी नंदुरबार और धुलिया ज़िले के और महाराष्ट्र के कांग्रेस पार्टी के सभी उम्मीदवारों को जिताने के लिए वो भी यहाँ पहुँच रहे हैं और वो भी इन महाराष्ट्र की जनता से और मतदाताओं से अपील करेंगे तो मेरा विशेषकर निवेदन है कि साकरी मतदाता के मत साकरी विधानसभा क्षेत्र के मतदाता प्रवीण बापू चौरी जी को भारी बहुमत से जिताए ये मेरी अपील है यही मेरी अपील है विनती है और निवेदन है और कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी हमारी सबकी दरखास्त है लोकसभा निवडणूक प्रसंगी नंदुरबार येथे केलेल्या भाषणातीलच मुद्दे जसेच्या तसे पुन्हा मांडत राहुल गांधी म्हणाले की भारतीय जनता पार्टी व आर एस एस हे संविधान विरोधी आहेत विजय लाल रंगाचे संविधान दाखवतो त्यावर ते, ते टीका करतात आणि त्यात काहीच नसल्याचे सांगतात परंतु संविधान हा भारताचा आत्मा आहे आदिवासी हे नाव संविधानाने दिले आहे देशात जर आदिवासींची संख्या आठ तर त्यांची नोकरी व्यवसायातील भागीदारी ही आठ असली पाहिजे मोदी सरकारने महाराष्ट्रातील सर्व उद्योग गुजरातकडे वळविले म्हणून महाराष्ट्रातील आदिवासी दलित बेरोजगार आहेत असा आरोप त्यांनी केला आदिवासी दलित यांचे हक्क मिळवून देण्यासाठीच आम्ही संविधान बचावची लढाई लढत आहोत काँग्रेस सरकार सत्तेत आल्यावर आम्ही पन्नास टक्केच्या पुढे आरक्षण वाढवून देऊ असेही या प्रसंगी राहुल गांधी म्हणाले का नाम बता दो एक आदिवासी का नाम बता दो एक दलित का नाम बता दो एक पिछड़े वर्ग का नाम बता दो नहीं मिलेगा हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में अदानी की कंपनी में अंबानी की कंपनी में, मुझे एक आदिवासी नाम बता दो नहीं मिलेगा मजदूरों की लिस्ट निकालो, मनरेगा की लिस्ट निकालो आदिवासी उसमें भरे हुए हैं ये इमारतें आप बनाते हो सड़कें आप बनाते हो खून पसीना आप कहते हो मगर हिंदुस्तान में आपको भागीदारी नहीं मिली मिलती है ये सच्चाई है इस सच्चाई को स्वीकार करना ही पड़ेगा और मेरा लक्ष्य है कि आदिवासियों को दलितों को पिछड़े वर्ग को हिंदुस्तान में भागीदारी मिले हिंदुस्तान में पावर मिले सरकारों ने में जगह मिले बिजनेस में जगह मिले यह फर्क है आदिवासी में महाराष्ट्र की थोड़ी सी बात करता हूं हमारी सरकार आएगी तो हम आपके लिए क्या करने जा रहे हैं नरेंद्र मोदी जी ने 16 लाख करोड़ रुपया अरब पतियों को कर्जा माफ करके दिया है को पकड़ा दी एक लाख करोड़ रुपए की जमीन देरी आदिवासियों को क्या दिया दलितों को क्या दिया पिछड़ों को क्या दिया किसानों को क्या दिया मजदूरों को क्या दिया महिलाओं को क्या दिया कुछ नहीं इसे आने मन बना लिया जितना पैसा नरेंद्र मोदी अरबपतियों को देगा जितना कर्जा माफ उनका करेगा हम आप बिरो रिपोर्ट नवापूर न्यूज चॅनल स संपादक अनिल बोराडे